आज हम ना सिर्फ जनरल ओबीसी एससी एसटी ईडब्ल्यूएस बल्कि आपका पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट है, स्पोर्ट्स पर्सन, एक्स सर्विसमैन, कितने कैंडिडेट्स है जो आपके शॉर्ट लिस्टेड हुए टाइपिंग के लिए। जी हाँ, आज हम बात कर रहे हैं डी ट्रिपल एस वी 802/23 जिसमें आपकी 10 ग्रेड 4 एलडीसी स्टेनोग्राफर की वैकेंसी आई थी। टोटल कितने कैंडिडेट्स है कैटेगरी वाइज जो शॉर्ट लिस्टेड किए गए टाइपिंग के लिए, और आपकी टाइपिंग टेस्ट वो कब तक हो सकती है। कंप्लीट डिटेल्स के लिए इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें, और डी ट्रिपल एस वी की सभी इन्फॉर्मेशन सबसे पहले पाने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। तो देखिए, आपका रिजल्ट नोटिस है। टोटल वैकेंसी 3050। शॉर्टलिस्टेड कितने किए गए थे आपके? 25,385 कैंडिडेट थे जो आपके शॉर्टलिस्टेड किए गए थे। ये आपकी कट ऑफ है। तो देखिए कितने कैंडिडेट आपके कैटेगरी वाइज जिनको शॉर्टलिस्टेड किया गया टाइपिंग टेस्ट के लिए। जनरल टोटल वैकेंसी आपकी 1356, ये आपकी कट ऑफ है। 9,459 कैंडिडेट्स है जो आपके जिनका शॉर्टलिस्टेड किया गया, जिनको ईडब्ल्यूएस 284 आपकी वैकेंसी है। 2910 ओबीसी 810 वैकेंसी है। ये आपकी कट ऑफ है 84। 5,940 कैंडिडेट हैं जिनको शॉर्टलिस्टेड किया गया है। एससी 430, 3,868, एसटी 170, ये आपकी कट ऑफ है। 1940 पीडब्ल्यूबीडी ए टोटल 50 वैकेंसी आपकी, 113 कैंडिडेट है। बी 65 आपकी वैकेंसी है, 101 कैंडिडेट आपके। ग्रुप सी 34, 390 कैंडिडेट आपके। डी और ई 28 आपके सीट आपकी, ये आपकी कट ऑफ है, और 28 ही कैंडिडेट लिए गए हैं। तो देख सकते हो इनका सिलेक्शन हो जाएगा 28 के 28। एक्स सर्विसमैन की बात करें, 132 आपकी टोटल वैकेंसी है। 61.97 आपकी कट ऑफ है। 430 कैंडिडेट है जो शॉर्टलिस्टेड किए गए हैं। स्पोर्ट्स पर्सन की बात करें, 344 आपकी टोटल वैकेंसी है। 62 आपकी कट ऑफ लगी है, और 195 कैंडिडेट इस शॉर्टलिस्टेड किए गए। मतलब स्पोर्ट्स पर्सन की वैकेंसी देखिए, जो आपका रिजल्ट नोटिस आया था उसमें 25,385 थे। जो आरटीआई का रिप्लाई आया है उसमें 25,374 है। थोड़ा एक दो ऊपर नीचे है ये आपके नंबर ऑफ कैंडिडेट। अब हम बात करते हैं कि आपका जो टाइपिंग टेस्ट है वो कब तक होएगा। देखिए, अभी फाइनल नहीं हुआ आपका टाइपिंग टेस्ट है। स्क्रीन टू पेज, सॉरी पेज टू स्क्रीन या स्क्रीन टू स्क्रीन होगा। जैसे ही कंफर्म हो जाएगा सबसे पहले आपको बता दिया जाएगा। अभी आपके पास 1 से 2 मंथ है, आप अपनी अच्छे से तैयारी करें। यही एक इन्फॉर्मेशन थी जो आपसे शेयर करनी थी। थैंक यू सो मच।